होएगी। हाँ फिर आपको तो आगे पीछे करना तो कोई दिक्कत आएगी फिर। नहीं यार इतना हाथ तो 5 आगे जाना क्या थोड़ा जीत कर रखेगा रखे का मुंह जीतना है ठीक है इसका मुंह दब दिया कर रखेगा और चाली तो लगा दिया अच्छा ये बड़ा नहीं है जो तो उसे हिसाब से लगवाना है इनसे बता दो किस हिसाब से लगवाना है मेरा चल बोल ले नीचे आवाज हो रहा है लो साइड में डाले चल खींच ऊपर को पिंचर है एक अकाउंट सही अब सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए अब मैं भी जा रहा हूं मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है।